हेलो फ्रेंड, आज मेरे पास एक फिलिप्स का होम थिएटर आया है। आप देख सकते हैं ये फिलिप्स कंपनी का होम थिएटर है। ये सेट चालू कंडीशन में है। मैं इसको सप्लाई देके दिखाता हूँ आपको। देखिए मैंने सप्लाई दे दिया। इसमें प्रॉब्लम ये है कि इसका आवाज़ नहीं आ रहा है, इसमें आवाज़ नहीं आ रहा है। देखिए ये इसका रिमोट है। मैं इसका मोड चेंज करता हूँ, तो इसको मैं FM मोड में करता हूँ। देखिए FM मोड में हो गया। मैं इसका आवाज़ बढ़ा के दिखाता हूँ आपको। इस सेट में आवाज़ का प्रॉब्लम है, इसका आवाज़ नहीं आ रहा है। तो इसको हम ओपन करके देखेंगे कि इसमें प्रॉब्लम क्या है। सो फ्रेंड, इसको ओपन करने के लिए इसको ऐसे खींचेंगे आप, तो इसके नीचे स्क्रू लगा होगा। तो देखिए ये निकल गया। इसके नीचे देखिए सब स्क्रू लगा है। इसको ओपन करना पड़ेगा, तभी इसका सर्किट दिखाई देगा आपको। तो मैं इसको ओपन कर रहा हूँ। देखिए तो देखिए पूरा स्क्रू निकल गया बाहर। ये नहीं निकल रहा है तो शायद देखिए आ गया। तो ये देखिए ये इसका ट्रांसफार्मर है, ये इसका सर्किट है। देखिए आप, प्रॉब्लम इसी में रहेगा। तो इसको ही चेक करते हैं। तो देखिए फ्रेंड, ये है इसका सर्किट पूरा। ये ट्रांसफार्मर से देखिए को दिख नहीं रहा है। देखिए ट्रांसफार्मर से 5 वायर आए हैं, ठीक है। ये 2 हैं 10 वोल्ट AC और ये 2 हैं 13 वोल्ट AC। देखिए यहाँ पे लिखा है 13 और 10 वोल्ट। ये 2 इस सर्किट के लिए है। ये ब्लू वाला इस सर्किट के लिए है। ये 13 यहाँ पे देखिए आ रहा है AC, और AC यहाँ पे आ रहा है। यहाँ पे 4 डायोड लगे हैं, ब्रिज रेक्टिफायर बने हुए देखें। और वो AC को DC में कन्वर्ट करके इस कैपेसिटर पे आ रहा है। वो सप्लाई आएगा। तो यहाँ पे 2 कैपेसिटर है, तो आपका 35 या 35 के आसपास वोल्ट हो जाएगा, ठीक है। तो वो वोल्टेज तब यहाँ पे जाएगा, IC पे जाएगा, तब वो वर्क करता है। तो देखेंगे हमारा तो ये तो जल रहा है, यहाँ पे लाइट जल रही थी। मेरा तो सही है। शायद इधर प्रॉब्लम हो, इतने एरिया में प्रॉब्लम होगा। इधर तो कोई प्रॉब्लम नहीं, इधर तो चल रहा है, काम कर रहा है अपना। देखेंगे IC आपको दिखाना चाहते हैं। IC देखिए, IC तो ठीक है। IC का नंबर भी आप देख लीजिए, TDA 2030। ये IC अधिकांश ऐसे होम थिएटर में यही IC यूज होते हैं। देखिए इसमें तो कोई प्रॉब्लम नहीं लग रहा है। अब इसको हम मल्टीमीटर से चेक करेंगे कि इसमें प्रॉब्लम क्या है। मल्टीमीटर से चेक करने से पहले हम इसको चेक कर लेंगे, ये स्पीकर को, कि मेरा स्पीकर सही है कि ख़राब है। शायद स्पीकर में कुछ प्रॉब्लम हो। उतना ताम झाम इसको खोलने से पहले आप इसको ही चेक करें। तो मैं इसको चेक करके आपको दिखाता हूँ। स्पीकर को चेक करना बिल्कुल आसान है। मल्टीमीटर को कंटिन्यूटी रेंज पे रखें। मल्टीमीटर को कंटिन्यूटी रेंज पे रखें। आपस में बीप करेंगे, देखिए ये। और यहाँ पे दोनों लगाने के बाद बीप आना चाहिए। तो मान लीजिए आपका स्पीकर सही है आपका। तो ये देखिए मेरा ए वाला स्पीकर तो बिल्कुल ओके है। अगर वो खराब होता है या तो एक खराब होता है, एक खराब होता है तो एक तो चलना चाहिए हमारा। इसका मतलब प्रॉब्लम इसी सर्किट में है। लेकिन वो वाला भी चेक कर ले रहे हैं, दूसरा वाला भी चेक कर ले रहे हैं। तो वो वाला मेरा स्पीकर बिल्कुल ओके है। तो इस वाले स्पीकर को भी हम चेक कर लेते हैं। ये वाला देखते हैं। तो ये वाला भी मेरा ओके है, बिल्कुल ओके कंडीशन में। तो प्रॉब्लम सीधी सी बात है कि प्रॉब्लम हमारे इस सर्किट में ही है। तो इसको भी हम एक बार ओपन करके देखते हैं। इसको ओपन करके देखते हैं कि इसमें प्रॉब्लम है क्या। तो देखिए फ्रेंड्स, ये मेरा ओपन हो गया है। ये मेरा सर्किट ओपन हो गया है। अब इसको हम चेक करेंगे। इसको हम सप्लाई देंगे। फिर इसका वोल्टेज चेक करेंगे कि IC पे वोल्टेज जा रहा है कि नहीं जा रहा है। कहीं देखेंगे कोई रजिस्टर, कोई ये वाला IC। इसको हम चेक करेंगे पहले अच्छे से कि प्रॉब्लम इसमें है क्या एक्चुअली। यहाँ पे वोल्टेज आ रहा है कि नहीं। सबसे पहले हम यहाँ पे वोल्टेज चेक करेंगे, वोल्टेज आ रहा है या फिर यहाँ पे वोल्टेज आ रहा है कि नहीं, हमारा AC आ रहा है कि नहीं आ रहा है।
सबसे पहले हम इसको चेक करेंगे, फिर यहाँ पे चेक करेंगे, फिर आगे का प्रोसेस चेक करेंगे, ठीक है। तो फ्रेंड मैंने इस सेट को चालू कर दिया है, आप देख सकते हैं सेट चालू है। अब इसका हम सप्लाई चेक करेंगे कि सप्लाई आ रहा है कि नहीं, सप्लाई सब कुछ सही है कि कहीं सप्लाई मिसिंग है। तो सबसे पहले हम एसी रेंज पे रखेंगे मीटर को, पहले इसका एसी रेंज चेक करेंगे। तो ये देखिए आप, ये यहाँ ट्रांसफार्मर से 2 वायर आया है ब्लू कलर का, ये शायद इसके लिए लगा होगा, इसके ही लिए है ये। तो यहाँ पे हम चेक करेंगे, देखिए 10 वोल्ट के आसपास आ रहा है वोल्टेज वहाँ पे। और ये देखिए 2 आया है, यहाँ पे लगा है, इसका हम चेक करेंगे। ये 12012 यहाँ पे देख सकते हैं, 13013 मतलब 12 वोल्ट के आसपास आ रहा है। देख लीजिए आप, 13013 लिखा है। तो मेरा एसी सप्लाई ओके है। अब इसका डीसी वोल्ट चेक करेंगे हम, तो मीटर को डीसी पे करेंगे। ये देखिए यहाँ पे रेक्टिफायर लगाया, रेक्टिफायर के जरिए एसी को डीसी में कन्वर्ट करके इस कैपेसिटर, ये दोनों कैपेसिटर पे देखिए 2 कैपेसिटर लगा है, इस पे वोल्टेज आएगा। तो इसको हम चेक कर सकते हैं, चेक कर रहे हैं कि इस पे वोल्टेज आ रहा है कि नहीं। मेरा ये सर्किट तो ओके, अच्छा काम कर रहा है, सही काम कर रहा है। मेरा प्रॉब्लम इस वाले सर्किट में है, तो देख रहे हैं। तो मीटर पे आप देखिए यहाँ पे 17 वोल्ट आ रहा है और दूसरे वाले पे आ रहा है टोटल होके 17 दूना 34 वोल्ट हो गया आपका। अब यही 34 वोल्ट आईसी के पिन नंबर 5 पे देखेंगे कि आ रही है कि नहीं आ रही है। तो ये पिन नंबर 5 पे हम चेक कर रहे हैं, तो यहाँ पे 0 वोल्टेज शो कर रहा है, 0.9 मतलब 0 वोल्टेज शो कर रहा है। यहाँ पे भी 0 वोल्टेज, यहाँ पे भी 0 वोल्टेज। और देखिए यही वोल्टेज 34 वोल्टेज मेरा यहाँ पे बना, यहाँ से यहाँ पे आया। यहाँ पे एक रजिस्टर या तो जंपर वायर होगा, इसके जरिए यहाँ पे आया वोल्टेज, लेकिन यहाँ पे वोल्टेज आ नहीं रहा है। तो मेरा यहाँ पे सप्लाई यहाँ पे आ रहा है 34 वोल्टेज। देखिए आप देख सकते हैं, आपको मैं अच्छी तरह समझा देता हूँ। सेट मेरा चालू है, ये 12 वोल्ट यहाँ पे इसलिए आ रहा है, इसलिए मतलब हम इसको टच भी कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। आप देख सकते हैं मैंने इसको टच भी किया है, एसी वोल्टेज है, लेकिन 10 वोल्ट उतना मायने नहीं रखता। हाँ, अगर आप ग्राउंड अगर टच करेंगे, मतलब नीचे ज़मीन पे टच करेंगे, तो आपको थोड़ा मार सकता है करंट, ऐसा बात नहीं है। तो मेरा यहाँ पे 17 वोल्ट बना, यहाँ पे 2 कैपेसिटर से 34 वोल्ट हो गया। 34 वोल्ट से यहाँ पे वोल्टेज आ रहा है, लेकिन यहाँ पे वोल्टेज नहीं जा रहा है। इधर ही मेरा फॉल्ट है, फॉल्ट मेरा इधर ही है। इस स्पीकर पे पहले काम हो चुका है, मैंने देखा है इस पे। देखिए कई जगह सोल्डिंग, शायद आईसी चेंज किया हुआ है इसके पहले। तो देखिए यहाँ पे मैं इसको दिखाता हूँ कि है क्या है। या तो हमारे हिसाब से जंपर वायर नहीं होगा, क्योंकि जंपर वायर होता है तो ख़राब नहीं होता है, रजिस्टर होगा वो। तो आप देख सकते हैं ये रजिस्टर ही है, ब्राउन ब्लैक 10 ओम्स का रजिस्टर लगा है। तो इसको हम बाहर निकाल के चेक करेंगे कि इसमें प्रॉब्लम है, होगा तभी सप्लाई आगे नहीं जा रहा है। तो हम इसको बाहर निकालते हैं। मैं इसको पहले बंद करता हूँ, इसको पहले बंद कर लेता हूँ। तो मैं इसको बाहर निकालता हूँ। तो देखिए मैंने इसको बंद कर दिया। अब इसको हम बाहर निकालेंगे सोल्डरिंग के जरिए। तो देखिए मेरा ये, आप यहाँ पे देख सकते हैं, फटा हुआ लग रहा है मुझे। ये देखिए ये फटा हुआ, एक ख़राब हो चुका है। तो इसके ज़रिए मुझे, इसके जगह पे मुझे दूसरा रजिस्टर लगाना पड़ेगा। तो अभी फ़िलहाल मेरे पास तो रजिस्टर है नहीं। मैं आपको ये वायर लगा के चेक करके दिखाता हूँ कि मेरा प्रॉब्लम सॉल्व हुआ या नहीं। तो मैं अभी इस वायर को ही लगा देता हूँ यहाँ पे। ये मेरा शोल्डर वायर ही है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, 10 ओम्स है। बस आपको चेक कराने के लिए मैं दिखा रहा हूँ कि मेरा एक प्रॉब्लम सॉल्व हुआ कि नहीं हुआ। तो ये देखिए मैंने यहाँ से यहाँ लगा दिया, जैसे वो लगा था। मैंने सप्लाई, यहाँ तक मेरा सप्लाई आ रहा था, आगे नहीं जा रहा था, मैंने इसको लगा दिया। तब इसको हम चेक करेंगे कि मेरा प्रॉब्लम सॉल्व हुआ कि नहीं हुआ। तो इसको हम
देखिए मैंने इसको लगा दिया। अब इसको मैं चालू कर रहा हूँ, इसको इसमें सप्लाई दे रहा हूँ। तो देखिए मैंने सप्लाई दे दिया। अब मैं इसका मोड चेंज करता हूँ रिमोट से, FM पे करता हूँ, हो गया होगा कि नहीं। British democracy was extreme. The president said the decision to advise cooling to prorogue parliament was unlawful because आवाज आ गया है, of frustrating मतलब or मेरा preventing the प्रॉब्लम ability सॉल्व of हो parliament to carry out its आपने देखा दोस्तों कि आवाज़ आ चुका है, इसका मतलब मेरा ये प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है। तो प्रॉब्लम इस रजिस्टर का था, ये 10 ohms का रजिस्टर है, इस पे इसी का प्रॉब्लम था। इस पिन पे मेरे मतलब इस आईसी की इस पिन पे सप्लाई नहीं आ रही थी। तो ये आईसी का नंबर है TDA 2030। ये सभी एम्पलीफायर में लगे रहते हैं, जो ऐसे मॉडल के एम्पलीफायर लगे रहते हैं, अधिकांश वही आईसी यूज होता है। तो फ्रेंड देखा आपने, प्रॉब्लम ज़्यादा कुछ नहीं था, प्रॉब्लम बस इसी रजिस्टर का था। तो मैं इसको पैक करके पूरा तब आप लोग को दिखाता हूँ। उसके जो उसका सब वूफर था उसके साथ मैं आपको बजा के दिखाता हूँ कि कैसा इसका आवाज़ है। तो वीडियो में अभी तक बने रहे आप। सो फ्रेंड मैंने इस होम थिएटर को पैक कर दिया है, आप देख सकते हैं, और इसका मैंने सब वूफर भी इसके साथ लगा दिया है। अब इसका आवाज़ मैं आप लोग को टेस्ट कराऊंगा। अगर आपको लेना हो तो फिलिप्स का लीजिए, अच्छा कंपनी है और अच्छा होम थिएटर है। मैं इसका आवाज़ आपको टेस्ट कराता हूँ। तो देखिए मैंने चालू कर दिया। अब इसमें गाना मैं प्ले करता हूँ एक। देखिए कितना अच्छा आवाज़ है इसका। तो फ्रेंड वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। थैंक यू दोस्तों, जय हिंद।